अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूअर्स को। तो भाई कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे और आप लोगों की दुआ से माशाल्लाह से मैं भी ठीक हूँ। तो यार आज मेरे पास माशाल्लाह से राव पहाड़ी के ग्रीन नेक के बेबी सेल होने के लिए आए हैं। जिस किसी भाई को भी चाहिए माशाल्लाह से मुनासिब रेट में आप लोगों को दिए जाएंगे और मार्केट रेट से कम दिए जाएंगे, मैं आपको ये गारंटी देता हूँ। तो जिस किसी भाई को भी चाहिए हो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकता है। मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 031310111856। तो भाई जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा अभी तक वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को आगे लाजमी शेयर करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली अच्छी से अच्छी वीडियो आप तक पहुंच सके। और मैं आप लोगों से वादा करता हूं तो इंशाल्लाह आप लोगों के लिए पूरी मार्केट से कम रेट में बर्ड्स लेकर आऊँगा, जितने भी बर्ड्स हो गए। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।